मान लीजिए आपका अभियान चल निकला, आप कितने दिनों से देवरिया जिले में आ गए, आगे कहाँ तक की योजना? देखिए, इस अभियान के लिए जहाँ तक जाना पड़ेगा जाने का काम करूंगा। यह अभियान जो है जनपद कुशीनगर से शुरू हुआ। कुशीनगर के तमाम ब्रांचों पर प्रदर्शन किया गया, मैनेजर को वहाँ ज्ञापन दिए गए, मामला आगे तक जा रहा है। उसी क्रम में हम आज देवरिया के पथरदेवा में आज पहुँचे हुए हैं। जन आंदोलन में जनता साथ में है और जो जितने खाताधारक हैं सभी लोग अपनी अपनी परेशानियों का जो है इजहार किया है और सभी लोग साथ में खड़ा होकर इस प्रदर्शन को मजबूत कर रहे हैं। आपको लग रहा है कि आपका अभियान सफल हो रहा है? बिल्कुल सफल हो रहा है। जब जनता अपनी आवाज़ उठाएगी, यह लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जनता ही राजा होती है और जनता जब अपनी बात को रखेगी तो निश्चित तरीके से उनको लाभ मिलेगा। क्या लग रहा है आप सफल हो रहे हैं? देखिए, सफलता ये हमारी सफलता नहीं है, जनता की सफलता है और जनता का पैसा डूबा है तो जनता उसके लिए आवाज़ उठाएगी। सच्चाई ये है कि अभी तक जनता वेट कर रही थी, ऑफिसों का चक्कर काट रही थी और वहाँ पे मीठी गोली दी जा रही थी, आज आइए कल आइए तारीख पे तारीख। तो आज जो है उसका सब्र का बाँध टूट गया है और लोग जो है अपनी बातों के लिए सड़क पर उतरने के लिए तैयार हैं। आप जिन शाखाओं पे जा रहे हैं, शाखा कर्मचारी का व्यवहार आपके साथ कैसा है? उनका व्यवहार बहुत अच्छा है। वो लोग भी परेशान हैं चूँकि वो लोग भी वेतन भोगी हैं उस विभाग से और जब उनका कारोबार अच्छे से नहीं चलेगा तो निश्चित तौर से उनका भी वेतन जो है बाधित होगा। तो वह जो है वो भी लोग चाहते हैं कि सेबी जो पैसा ली है वो सहारा को रिटर्न करे या खाताधारक को रिटर्न करे, इसलिए कि वो पैसा ना सहारा का है और ना सरकार ना सेबी का है, वो पैसा जनता का है। तो जनता को पैसा मिलना चाहिए, चाहे सहारा के माध्यम से मिले चाहे सेबी के माध्यम से मिले।